हेलो फ्रेंड्स, देखो मार्केट से आ रही थी तो हिचकी शुरू हो गई। मैंने सोचा रिक्वेस्ट भी करी थी कुछ भाइयों ने, तो चलिए। और दोस्तों, आज बारिश हुई, बहुत अच्छा मौसम हो रहा है। और मार्केट से निकली थी तब बहुत गर्मी थी, लेकिन रास्ते में बारिश हो गई तो मैंने सोचा कि चलो चलते हैं मार्केट। और हिचकी वीडियो की मुझे याद थी, इसलिए जैसे ही हिचकी शुरू हुई मैंने सोचा। और देखो मौसम कितना अच्छा हो रहा है। और ये डॉगी जिसे हमने रेस्क्यू किया था, माही। अभी हम लोगों का पार्क आ गया जहाँ हम लोग घूमते हैं। देखना, बच्चे खेल रहे हैं इसमें। ये देखो, आपको दिखाती हूँ, बच्चे खेल रहे हैं। बहुत गर्मी हो रही थी, अब थोड़ी ठंडक हुई है। यहाँ चलते चलते कोई देखेगा तो सोचेगा क्या है ये। और दोस्तों, सामने शंकर भगवान का मंदिर है, भूतेश्वर महादेव मंदिर। यहीं पर हम लोग भजन कीर्तन करते हैं। अब बस घर आ गया। बाय बाय दोस्तों।